हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल अल्ट्रा इन्फो में। आज की वीडियो जो है वो है एक पीसी बिल्ड की, जो कि मैं करने वाला हूं और उसके जो कंपोनेंट्स हैं वो आपके सामने हैं और मैं आपको बताऊंगा एक एक करके इन कंपोनेंट्स के बारे में। और ये आप सबसे पहला कंपोनेंट्स आपने देखा i3 है, ये आपकी रैम है क्रॉजर वेगन्स की, RGB रैम है ये। और मदरबोर्ड की बात करें तो ये हमारा MSI का 610 MG DDR4 मदरबोर्ड है, काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है। उसके साथ हम पावर सप्लाई जो यूज़ कर रहे हैं वो है कॉर्सैर की 450 वाट की। इसकी आप बिल्ड क्वालिटी जब देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे, काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। और हम आगे बात करें कि प्रोसेसर के अंदर हमें क्या क्या मिलेगा और क्या नहीं मिलेगा, ये भी हमें देखने के लिए होगा कि इसके अंदर क्या क्या है। एक तो आप जानते हैं प्रोसेसर आता है, उसके अंदर क्या आएगा, साथ में आपको एक स्टॉक कूलर इंटेल की तरफ से मिलने वाला है। इसके अंदर जो है वो एक स्टॉक कूलर है इंटेल की तरफ से, ठीक है। और रैम की बात करें तो आप देखिए ये रैम है और काफ़ी अच्छी इसकी बिल्ड क्वालिटी है। और ऊपर जो इस पर वाइट पट्टी आपको नज़र आ रही है वो RGB हेडर्स हैं, इसके ऊपर RGB लगी हुई। जब इसको आप सिस्टम में इंस्टॉल करेंगे तो वो RGB लाइट जलेंगे। और प्रोसेसर की बात करें तो इंटेल की चिप इसके अंदर होगी, ऊपर होती है जो, और पूरा का पूरा जो सेटअप होता है वो नीचे होता है। हम चिप की बात करें तो ये देखिए इसके अंदर चिप साइड में वो दिख रही है। साथ ही में इसमें एक स्टॉक कूलर आपको मिल जाएगा। ये हमारा इंटेल 1200 है, जिसके अंदर ग्राफिक्स कार्ड इंक्लूडेड रहता है, मतलब इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड पाए जाते हैं इसके अंदर। और हम इसका ऐप वर्जन लेते तो उसके अंदर आपको नहीं पाया जाता। हम मदर क्वालिटी की बात करें, मदरबोर्ड की बात करें, इसका बिल्ड काफ़ी अच्छा है। इसमें 2 रैम स्लॉट के साथ है, ये एक PCI स्लॉट इसमें दिया हुआ है 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम को सपोर्ट करता है, DDR4 और DDR5 को। और जो LG70 सॉकेट पे आने वाला मदरबोर्ड है, काफ़ी अच्छी इसमें DRAMs वगैरह दी गई हैं और आप पोर्ट्स वगैरह देख सकते हो उसमें। और इनके पोर्ट्स की बात करें तो इसमें एक तो आपका HDMI और एक VGA, इन 2 स्क्रीन आप चला सकते हो। और हम बात करें मेन पावर सप्लाई की, कॉर्सैर की है ये, 450 वॉट की पावर सप्लाई है। मुझे इसकी बिल्ड क्वालिटी में अगर देख रहे हैं तो उसके जो तार्स हैं जो निकले हुए हैं उनकी क्वालिटी आप देख के हैरान रह जाएंगे। मैं बताऊंगा जब ये बिल्ड हो जाएगा कैसे बिल्ड की, इसकी वीडियोस भी आएगी सामने आपके। और आगे आप देखना चाहते हैं बिल्डअप तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, बाय बाय।